से फटा राहुल का गला। बुखार में गाड़ी चलाते हुए राहुल को अचानक से छींक आई। गाड़ी में नाक ना बह जाए इसलिए राहुल ने अपना नाक बंद कर लिया और छींक रोक दी, लेकिन छींक का प्रेशर इतना जोर का था जिससे राहुल की सांस की नली फट गई और हवा बाहर निकलकर चेस्ट में लंग्स के बीच में फंस गई, जिसकी वजह से राहुल को एक्सट्रीम पेन और गले में सूजन हो गई और उसकी आवाज निकलनी भी बंद हो गई। हॉस्पिटल पहुंचने पर राहुल को पता लगा कि उसके विंड पाइप में 2 mm by 2 mm का एक छोटा सा होल हो गया है। डॉक्टर्स के अनुसार अगर छींक का प्रेशर और ज्यादा होता तो राहुल के लंग्स के साथ साथ ईयर ड्रम्स भी फट सकते थे, आईज और ब्रेन को भी डैमेज हो सकता था। होल छोटा होने की वजह से राहुल 5 दिन में ठीक हो गया, मगर ऐसी गलती आप कभी मत करना वरना आपका सिस्टम परमानेंट शटडाउन हो सकता है।